हम लोग अभी IAP का वॉशिंग मशीन यहाँ पे चेक करने आए हैं। इसका यहाँ पे प्रॉब्लम है कि साउंड यहाँ पे कर रहा है। साउंड कर रहा है, आप लोग देख सकते हैं कितना आवाज़। हाँ हाँ देख रहे हैं आवाज़। ये और लास्ट 2 मिनट बचेगा ना तो और ज़्यादा आवाज़ करेगा। जैसे इसको ये डाल दो ना, और ज़्यादा आवाज़ करना है तो इसको डाल दो। हाँ हाँ वो आवाज़ करने लगा फिर। जब जब वो ऐसा होगा ना, पूरा देख रहा है कितना वाइब्रेट कर रहा है। यही तुम बता, शॉकर इसका चेंज होगा, हो जाएगा ठीक। जो भी करना है तो करोगे ना। ठीक, बंद कर दो। देख सकते हैं हम लोग अभी इसका शॉकर 3 चेंज कर दिए हैं। एक अभी नहीं चेंज किया, 3 गो यहाँ पे देख सकते हैं नया लगा दिए हैं। एक अभी इधर देख सकते हैं नया वाला इधर ही रखे हुए हैं। अभी हम लोग इसका शॉकर चेंज कर रहे हैं। अभी एक प्रोग्राम में चला दिए हैं, देख सकते हैं एक्सप्रेस बस पे। अभी ये लास्ट प्रोग्राम पे चल रहा है, बाकी इसका अभी रनिंग देख सकते हैं, नीचे अंदर में रनिंग भी हो रहा है। अभी कोई दिक्कत भी इसमें नहीं है प्रोग्राम में। तो हम लोग अभी 100% इसको अभी ठीक कर दिए हैं। बाकी आगे देखिए क्या होता है। शॉकर चेंज करने से इसका जो ड्रम जो पूरा हिल रहा था वो ख़त्म हो गया है अभी।